डीटीएच एंड टीवी इन्फो यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में आहूजा का DPA 576 एम्पलीफायर है। इसके अंदर साउंड के अंदर एक नीचे गिरने से ये प्रॉब्लम हुई थी, उसको सॉल्व की है। उसके वोल्टेज की डिटेल लेते हैं। आपके पास में ये ऐसा सेट आए तो ड्राइव बोर्ड की ये जिसके वोल्टेज को आपको पता होना चाहिए, आप उसको डिटेल एक बार देख लेते हैं। सेट हमारा चालू है, इसी के साथ में इसकी सप्लाई देख लीजिए। यहाँ पे ये आ रही है, इसी के सेंटर में एक कलेक्टर के अंदर 19 वोल्ट की सप्लाई है। ये 19 वोल्ट है और यहाँ पे कितना है ये देखिए, 200 की रेंज के अंदर लगा हुआ है। इसी के साथ में इसको भी चेक करेंगे, ये 1.2 और यहाँ पे वही 19.4 और यहाँ पे ये 0.6। इसी के साथ में इसी के आगे देखो एक ट्रांसफर लगा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये ट्रांसफर लगा हुआ है, इसके कितने वोल्टेज है ताकि आपको कंफर्म, और प्रीसेट के ऊपर कितने वोल्टेज है। ये पूरा नया सेट है, इसी के कारण से इसके वोल्टेज को टेस्ट करना ज़रूरी है। यहाँ पे कितना है 0.8 और 6 वोल्ट है। इसी के साथ में 0.1 ये इसकी रनिंग है। सेट हमारा चालू है। एक बार इसके हमारा सेट चालू है, कुछ तकलीफ नहीं है, ऑन हो गया है। इसका जो प्रॉब्लम था ऊपर से नीचे गिरा था, इसके लिए इसमें प्रॉब्लम आई थी, वो सॉल्व हो गई है, नॉर्मल थी। लेकिन इसके रेस्टर्न के कलर कोड में अगर कोई बर्निंग होती है तो आप इस वीडियो के माध्यम से आप दूसरी रेस्टर्न भी लगा सकते हो। इसी के लिए मैं ये पूरा लगाया है। ये सेट हमारा ऑन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऑन हो रहा है। आप एक बार इसकी साउंड भी सुन लीजिए। सेट हमारा कंप्लीट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसी के अंदर। इस टाइम में वो एकदम न्यू सेट है, ऊपर से नीचे गिर गया था, इसी कारण से इसमें प्रॉब्लम आई थी। आपको वीडियो पसंद आए हो, लाइक शेयर और कमेंट करें। साथ ही इतने टाइम आप हमारे साथ में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर यूट्यूब पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।